नीचे लाओ जल्दी, जल्दी लाओ। थोड़ा आगे लो, आगे लो, और नीचे, और नीचे। आजा। आजा ऊपर। पीछा करो उसका, पीछा करो। और नीचे गाड़ी की तरफ लो पायलट साहब। और तेज, और तेज, ऊपर लो उसके। सर, कमिश्नर साहब ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर इंस्पेक्टर साहब का कोई पता नहीं चल रहा है। उनसे कहो कि अगर 10 मिनट के अंदर पेश नहीं किया गया तो लल्लू की हत्या का मुकदमा खारिज कर दिया जाएगा और इंस्पेक्टर विजय को अमित का कातिल समझा जाएगा। जी हुजूर। Come on!
तुम सब हरामियों का बाप हूं मैं। केकड़ा भागने नहीं देगा तुझे। मिनट हो चुके मिलॉर्ड, वो अभी तक नहीं आया। केस बर्खास्त किया जाए। यस, ऑर्डर लिखो। बचाओ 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 डैड, बचाओ डैड डैड डैड, मिस्टर अमर सिंह, ये सब क्या है? आप तो कह रहे थे कि आपका बेटा। मैं बताता हूं, योर ऑनर। अमर सिंह ने मुझे अमित की हत्या में फंसाने की कोशिश की और ऐसा खेल खेला जिसमें बलि का बकरा खेकड़ा को बनाया गया। आज सुबह की बात है जब ये तीनों लॉकअप में आए थे। इंस्पेक्टर विजय का बयान सुनने के बाद अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि अमित और सुनीता ने मिलकर लल्लू की हत्या की। सरकारी गवाह बन जाने के कारण अदालत सुनीता को बाइज्जत रिहा करती है और अमित को फांसी का हुक्म सुनाती है। ठहरिए योर ऑनर, ठहरिए। अब क्या है? जज साहब, मेरी मुकम्मल जिंदगी केस लड़ते लड़ते गुजर गई, लेकिन ऐसा केस ना मैंने कभी लड़ा, ना देखा, ना सुना। ये खतरनाक शख्स अपने हत्या के जुर्म में मेरे बेटे को फांसी पर चढ़ाना चाहता है। मतलब? लल्लू बनकर दास के बंगले में यही शख्स पहुंचा। इस सुनीता ने अमित को अपने मोहब्बत के जाल में फंसाया और ये मिस्टर दास
मिस्टर दास ने कोमा में जाने का नाटक किया। इन तीनों ने मिलकर ऐसा खेल खेला मिलॉर्ड कि बेचारा अमित खुद को लल्लू का हत्यारा समझने लगा। इतने यकीन के साथ कैसे कह सकते हो क्योंकि तुम? मैं जानता हूं। क्या जानते हो तुम? यही कि लल्लू गंगा में डूबकर नहीं मरा। मैंने मारा उसे, इन हाथों से गला घोट कर मारा। फिर वो बंगले में कैसे पहुंच सकता है? याद कर ठाकुर, ऐसे ही कोर्ट में इसी जज के सामने यह फैसला लिखा गया था कि अजय का कत्ल तूने नहीं किया, गोमती का बलात्कार तूने नहीं किया। वो फैसला झूठा था मिलॉर्ड। सच्चाई ये है कि मैंने अपने हाथों से अजय का कत्ल किया। लाख रगड़ तू, लाख रगड़, भीख मांग, अपने बच्चे के लिए भीख मांग तू, लेकिन कुछ नहीं हो सकता क्योंकि कानून सबूत मांगता है। कर सकता है तो साबित करके दिखा कि अजय का कत्ल तू नहीं किया है। सारे सबूत स्वाहा स्वाहा। अगर मेरा बेटा नहीं तो तू। इंस्पेक्टर विजय, ये सब क्या हो रहा है? योर ऑनर, बड़ी अदालत में इसने मुझ पर गोली चलाने की कोशिश की। दफा 307 के तहत किस इंसान पर मुकदमा चलाया जाए? गिरफ्तार करो इन्हें। ले जाओ दिमागी कीड़े को। अरे अपनी हत्या के जुर्म में कितनों को फांसी पर चढ़ाएगा तू? जज साहब! कितनों को फांसी पर चढ़ाएगा? जज साहब, मैंने खून नहीं किया। जज साहब,